हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो ये है मेरे घर का सुबह का नज़ारा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इनकी चहचहाहट के साथ, इनके आवाज़ के साथ ही हमारे दिन की शुरुआत होती है। बस यही एक चीज़ है जो हमें शहरों में देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि शहरों में आंगन इतने छोटे होते हैं कि वहाँ पे खुद इंसानों के रहने के लिए जगह नहीं होती, तो पक्षी तो क्या ही आएंगे। और इनको देखकर जो सुकून मिलता है, जो शांति मिलती है, उसके तो क्या ही कहने। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और आप बताइए कि आपके दिन की शुरुआत कैसे होती है।